أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومغانم كثيرة تأخذونها وكان الله عزيزا حكيما وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراط مستقيما صلح حدیبیہ جس کا دوسرا معروف اور مشہور نام ہے بیت رضوان چونکہ اس صلح کو اللہ تعالیٰ نے خود رضوان کے لفظ سے ذکر فرمایا لقد رضی اللہ عن المؤمنین اسی لیے اس صلح حدیبیہ کو بیت رضوان کا نام ملا رضوان اے رضوان اللہ جس وہ صلح نامہ اللہ کی رضا مندی ہے اس سفر میں جتنے شریک رہے وہ اللہ کی رضا مندی ہے اور جو کچھ سرگرمیاں ہوئیں جو مرحلے سے گزرے ہر ہر چیز کے اوپر اللہ نے اپنی رضا مندی کی مہر ثبت فرما دی اسی لیے ارشادات نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ کل کیا جا چکا جتنے صلح حدیبیہ میں شریک تھے جمہور روایت کے مطابق 1400 صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین دیگر روایتوں کے مطابق 1400 سے آگے تک بات بڑھ جاتی ہے 1500 کی ایک روایت ہے 1525 کی ایک روایت ہے 1600 کی ایک روایت ہے 1700 کی ہے تو 1300 کی بھی ایک کم کی بھی ہے تو ان تمام کے بابت متعلق رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا جو بھی بیعت رضوان میں شریک تھا صلح حدیبیہ میں لا يدخل احد منهم النار او كما قال النبي علیہ السلام ان میں کا کوئی ایک فرد بھی دوزخ میں داخل نہیں ہوگا ایک اور مرحلے میں فرمایا هم خیر اہل الارض سطح زمین میں زندگی گزارنے بسر کرنے والے انسانوں میں سب سے اچھے اور بہترین انسان جو اس صلح حدیبیہ میں شریک تھے یہ سب سے اچھے ہیں اللہ نے رضا مندی کا ذکر کر دیا کل یہ بھی اشارہ دے دیا گیا لہذا ان 1400 افراد جو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین ہیں ان میں سے ان کی سیرتوں کے متعلق بعد میں آنے والوں نے بعد میں وقوع ہونے والے واقعات کی بنیاد کے اوپر جو مختلف فرقہ بندی میں تبدیل اور تقسیم ہوتے رہے ان میں سے کسی ایک کو بھی یہ لوگ جو عیب لگاتے ہیں یہ عیب لگانا ان کے لیے درست نہیں ہے یہ خلاف حکم رسول اور خلاف اعلان خداوندی جو رضوان اللہ کا ذکر ہے اس میں سب سے زیادہ قابل ذکر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان 1400 صحابہ میں بھی آپ کا نمایاں مقام بن جاتا تھا بنا ہے کہ آپ نے اپنے ایک ہاتھ کو دوسرے ہاتھ پر مار کر کہہ دیا ہذہ ید عثمان یہ حضرت عثمان کا ہاتھ ہے اس کے متعلق بڑی تفاصیل ہے البرز اس میں ذکر کر دیا گیا اس سارے کے سارے چیزوں میں آسانی کے ساتھ بھلے 19-20 دن گزرے مشقتوں کے مرحلے سے گزرے ان 19 دن کے قیام کے دوران میں کئی معجزات بھی نمودار ہوئے جو اس سورے کی ابتدا میں سرسری سب پر ذکر کیا جا چکا اس نے سب سے زیادہ دخل تائید خداوندی کا تھا ہدایت خداوندی تھی اس مفہوم کو انزل السکینہ علیہم
के जिक्र से वजाहत फरमा दिया। अल्लाह ताला ने इत्मीनान और सुकून और मुआफ़त वाली कैफियत तुम्हारे दिलों में पैदा फरमा दी, वरना तुम तो अड़े के अड़े रहते हुए उसके खिलाफ जाने की कोशिश में लगे हुए थे। ऐलान कर दिया अल्लाह ताला ने कि तुमको एक खरीब की फतह अता फरमाएगा, तुम्हारे हाथ लगेगी। यह आखिरत का उनवान है, ऐलान है, इनाम है। उसकी झलकियों के एतबार से दुनिया में भी तुम्हें इससे पहले भी दे दिया जाएगा। यही जिक्र आगे को बढ़ता है। मगानम कसीरतन ताखुज़ूनहा, इस दुनिया में जो दे दिया जाएगा था वो फतह खैबर, जिसके कसरत और ख़तई रिवायत के मुताबिक तफसीर में जंग खैबर, आप मदीना वापस लौटने के बाद 10-20 दिन का जिक्र मिलता है। रावियों के बयान के मुताबिक इससे ज़्यादा ख़याम नहीं किए, खैबर की तरफ निकल गए। खैबर एक मकाम का नाम है जहाँ बहुत सारे किले, बहुत सारे बागात, सरसब्ज़ शादाब इलाका। अब वो इस मुसलमानों को पता किया, अल्लाह ने पता दिलाई, ज़िमन में वो सारे बागात, सारे किले वहाँ की सारी की सारी चीज़ें, उसकी पता का नक्शा पूरी तरह सूरह हश्र के अंदर अल्लाह ताला ने बयान फरमाया तफसील के साथ, जिसमें माल गनीमत अल्लाह ताला ने दे दी। देखो तुम दीन को दीनी एतबार से, इसमें जो सबक क़यामत तक आने वाले मुसलमान के लिए है, हुक्म खुदाबंदी की तामील खुलूस दिल के साथ, खौफ खुदाबंदी के साथ, रुकावट बनने वाली दुनिया की चीज़ें, ज़ाहरी अज़बाब मालूमता, औलाद, दुनिया के हालात, इन तमाम की परवाह किए बग़ैर वादे खुदाबंदी, हुक्म खुदाबंदी का यकीन रखते हुए इंसान करता है, नसीब अल्लाह ताला उससे राज़ी होते हैं। उसके ज़िमन में तुम्हें ज़ाहरी दौलत भी अता फरमाते हैं दुनिया की, और दवामी दौलत से भी तुम्हें नवाजते हैं, और फिर तुम्हारे वजूद को भी खैर व बाबरकत का ज़रिया और सबब बनाते हैं। अब इस कैफियत को जिक्र करके ऐलान कर दिया क़यामत तक आने वाले के लिए, और मगाने में कसी रतन ताफुना, इसके अलावा बहुत सारी गनीमतें अगर इस सिलसिले को बाकी रखो, ये लोग उसको लेंगे। इस्लामी दौर जो गुजरा वो तो आप गुजरे, एक पता के बाद सुनाने के लिए जिक्र हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, दौरे खिलाफत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु में, क्योंकि हिसाब हज़ारों से आगे तो था नहीं उनके पास, जो माल गनीमत मिली थी आकर जिक्र करने लगे, इतने हज़ार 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 हज़ार। आपने फरमाया कि क्या होगा इसको, अरे तो उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को भी यकीन नहीं आया, फरमाए अभी तुम सफ़र से आए हो, जाओ घर को जाओ, आराम करो, इत्मीनान सुकून होने के बाद फिर आना और बताना, फिर आकर बताए तो बताए। तो इसको सारे मुहद्दिसीन और मुफस्सिरीन इस बात पर वजाहत करते हुए मुत्तफ़िक़ हैं कि इस अज़्म के साथ, ईमान रूह के साथ जब तक मुसलमान रहेंगे भले क़यामत तक, ये कैफियत उनके लिए मकाने में कसीर रतन या खुजूना, एक बात उससे खराब ताखुजूना, तुम उसको हासिल करते रहोगे जो भी बाद में आने वाला करता रहेगा। इसको कुरान कई जगह भी उसूल बता दिया, वान तुम लालौना इन कुंतुम मोमिनीन, ईमान उसकी रूह को पैदा करना असल शर्त है। ये ज़ाहिरी रस्म व रिवाज, लिबास, अदाएँ, हरकतें काम नहीं देते, अगरचे कि ज़ाहिर बातिन की तरफ रहनुमाई करता है, लेकिन बातिन कौन है, ज़ाहिर बनाने का हुक्म है, ज़ाहिर राह दिखलाता है, रहनुमाई करता है, आपके बातिन दिली खलबी एतकादी कैफियत को ज़ाहिर के मुआफ़ बातिन अगर ना हो तो फिर बिमा तक़ूलूना मा तफ़अलून, किसमें है
मेरे मोहम्मद ने फरमाया वला तहिनू वला तहजनू वान तुम लालो ना चिंतु, तुम अपने आप को कमजोर समझते क्यों हो? फिक्र अफकार के अंदर मुब्तला होते क्यों हो? फिक्र रखो तुम अपने रब की, अपने दीन की, उसके बताए वादे पर यकीन करने की, उसको अमली जामा पहनाने के लिए हिम्मत और इरादे की, ईमान की बुनियाद के ऊपर, अपने बलबोते पर नहीं। उसके लिए तरीके बता दिए, सलीके बता दिए। इंसान कोशिश में सारी चीज़ों को छोड़कर सलीका भी बता दिया, वाई तू मस्तता तुम खुलवा, दुनियावी अजबाब के साथ तुम पीछे हट भी नहीं सकते। हर वक्त की दुनिया उसके ज़माने के तकाज़ों के लिहाज उन सारे अजबाब को इख्तियार करोगे। रिवायती जंगें लड़ी जाती थी, गज़वात उसी बुनियाद पर हुए, जब तकाज़ा बना गैर रिवायती अंदाज इख्तियार करने का, जंग खंदक में हज़रत सलमान फारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के मशवरे के ऊपर अब खंदकें खोदी गई। तो फिर हर ज़माने के तकाज़े के लिहाज से जो तकाज़ा होगा ईमान को बाकी रखने के लिए, उसके लिए अपने आप को तैयार रखने के लिए, जद्दोजहद करने के लिए सभी पहलुओं को इख्तियार करना होगा। लेकिन आज हमारी अफकार पूरी की पूरी दुनियावी आयशो इशरत के तकाज़ों की तामील और तकमील में जितने पहलू हो सकते हैं हम उसके लिए शब और रोज़ एक करते चल रहे हैं, और दीन से जुड़ी हुई चीज़ों के लिए नाम नमूद सिर्फ निशानी के तौर पर ज़ाहरी अदाओं हरकतों के ऊपर, फिर हम दुआएं करते हैं, दिल चाहता नहीं, दिल मानता नहीं, यानी दिल में वो हकीकत नहीं है। ज़बान के अल्फाज हैं, हाथ उठ रहे हैं, ज़बान के अल्फाज को हाथ के उठाने को उसके अंदर राबिता होना दिली और खलबी कैफियत का, वो राबिते के मुखते होने की वजह से नाकामियाँ, मायूसियाँ, ज़िल्लत, गुलामी वाली कैफियत कम हो गई दुनिया के इस जानब से उस जानब तक, इस पार से उस पार तक। ये अमली तौर पर है जो इंसान के अमली ज़िंदगी को कहलाने वाले मुसलमान के लिए एक तंबीह और इशारा है। इस्लाम जब शुरू हुआ तो बदाल इस्लाम गरीबा कौन जानता था, दिन की इब्तदा क्या थी, सब हैरान थे, परेशान थे। अजनबी गैर मानूस सब पर इस्लाम की इब्तदा हुई, लेकिन बदअमली की वजह से ज़ाहिर कुछ बातिन कुछ के तरीकों के ज़रिए से मुसलमान तादाद में होते हुए भी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया वसा यहूद गरीबा, फिर इसी कैफियत की तरफ इस्लाम लौट जाएगा। लेकिन ऐसे गुर्बत वाले इस्लाम के अंदर, अरबी में गरीब कहते हैं, अजनबी ग़ैर मानूस, इसलिए मुसाफिर को भी गरीब कहते हैं क्योंकि जहाँ जाता है वो उसके शनाख्त और पहचान वाले नहीं होते। उर्दू के अंदर इतफाक से अरबी का लफ्ज़ आया, माना खो दिया। चंद अल्फाज ऐसे हैं अरबी के उर्दू में मुंतकिल हुए, उसके माना पूरी तरह उर्दू वालों ने बदल दिया। गलीज़ का लफ्ज़ है उर्दू के अंदर गंदगी के माना में पूरी तरह मुंतकिल कर दिया, अरबी के अंदर दूर दूर तक गंदगी से ताल्लुक़ नहीं। मुस्तहकम मजबूत मीसाखन गलीज़ा, ठोस मजबूत और महकम के माना में कुरान में जगह दी। इसी तरह गरीब का लफ्ज़ अरबी से हटकर उर्दू में जब आया माली हैसियत में जो कमज़ोर है उसके लिए गरीब इस्तेमाल करने लगे। माबाकी जितने उर्दू के अंदर कसरत के साथ अल्फाज हैं अरबी के अल्फाज मुंतकिल हैं थोड़ी तब्दीली के साथ। जैसे मर गया अरबी में मरवा है सिर्फ गुजर गया, मर्रा के तजदीद को निकाल दिया उर्दू वालों ने, रा को जज़्म लगा दिया उसके साथ गया लगा दिया मर गया। थोड़ी सी तब्दीली के साथ बहरहाल उसकी मानवियत आने लगी। वो सही यहूद गरीबा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए कि तूबा लिल गुरबा, ऐसे गुरबत वाले इस्लाम के ज़माने में जिसको
को आज का जमाना कह सकते हैं। अब इस्लामियत की फिक्र कर कर पुख्तगी पैदा कर कर उसमें रूह डालने की अपने एतबार से जद्दोजहद करता है, उसके लिए बशारत है, मुबारक हो, खुश हो जाए, बहुत बड़ा इनाम है। तो ये नहीं सोचना कि सब ये करते मेरे के सुधरने से क्या होता है, कभी फिक्र नहीं करना। तुम्हारे एक सुधरने पर सकता तुम एक तुम ही वही एक हो जिनको अल्लाह ताला दोज़ख के जन्नत के लिए मुंतखब किया हो, तुम आपको दोज़ख के लिए मुंतखब किया हो। जन्नत दोज़ख की तकसीम तो बतला दिया, सारे फैसले के बाद दोज़ख को हुक्म देगा, अरे दोज़ख तू अपना हिस्सा ले ले। दोज़ख पूछेगी क्या हिसाब से लो, हर सौ में से एक को छोड़ नन्हे न को ले, नन्हे ने को खींचते जाए को छोड़ते जा, नन्हे ने को खींच लेते जाए को छोड़ते जा, नन्हे ने को खींच लेते जाए को छोड़ते जा। कई हदीस के मुताबिक जितने जन्नत में होंगे उसका 99% ज्यादा दोज़ख में होते अपराध, दोज़ख के अपराध को गिनने की जरूरत नहीं, जन्नतों को गिनने की जरूरत नहीं। जितने हैं उनको 99 से जरब दे दो तो उतने दोज़ख ही। सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन ने फरमाया इस फरमान के सुनने के बाद खौफ़ज़दा होकर, वो सौ में से एक ही जो बचेगा मेरी उम्मत के अपराध में से छोड़ अलग, उन सौ में से एक जो बनने के लिए कोशिश करें, बड़ी तादाद ये है। आज जुमे में भी इस पहलू को जिक्र कर दिया गया, तो अल्लाह ताला जब जलील है और जमील है, जब जलाल है और जमाल है, बंदा सिर्फ जमाल ही जमाल चाहता है, जलाल को पसंद करता नहीं, जलाल को देखना नहीं चाहता, इसलिए कहता है कि ये शरीर मिलने के हुए, ये मुसीबत मेरे साथ किस हुए। तो फिर अल्लाह तबारक ताला को जानना पहचाना, उन्हें कहार भी उसके कहारियत को पहचाना, जब्बार भी है उसकी जब्बारियत क्या है, शदीद अल-इक़ाब है, खाली हमेशा हंसना ही होना कभी रोना नहीं होना, हमेशा मीठा ही होना कभी कड़वा नहीं होना, ये कहाँ से आया। तब अल्लाह ताला की पूरी शनाख्त होगी, फिर पहचान होगी, तो जिंदगी के अंदर उछल पुत्तर ये जो चीज़ें हैं सब के सब आए फितरत के आए मंशा और तकाजे के मुताबिक हैं। तो लिहाजा जब ये कैफियत वो नहीं होंगी तो मगानिमा कसरा से महरूम रहोगे। अब सारी दुनिया मगानिमा कसरा को वो लूट रही है खराबी कमजोरी की वजह से, ममलकतों के अतबार से, ममलकत आपके हाथ में, मानवीय हकीक एतबार से, हुकूमत की रूहानी एतबार से, माल के ऊपर, माली असबाब के ऊपर कब्जा खैर मुल्कियों का, तो तुम्हारी कहाँ हुकूमत हुई, तो तुम्हारा इख्तदार कहाँ से हुआ। कानुल्लाह अज़ीज़ुल हकीमा, समझो कि जब अल्लाह का वादा है और जब होगा तो उस कैफियत में अल्लाह ताला अजीज़ है, अल्लाह की सिफत अजीज़ियत को पहचानो, उसको कोई रोक नहीं सकता। और तुम्हें इस किस्म के निज़ाम के साथ जोड़ कर रख देना कि आइन हिकमत के मुताबिक है, तुम्हारी समझ उसके खिलाफ सोचती है तो तुम्हारी खराबी। इसके अलावा और चीज़ों का तस्करा मुसलसल इसी के साथ जुड़ा हुआ अब भी आए।